डॉक्टर संजय कुमार जी को यहाँ आमंत्रित करता हूँ। वो एक बहुत बढ़िया तालीम, बहुत बढ़िया था। पहले तो भोपाल की अभिनेता को नमन करता हूँ और मैं रांची से संजय मौका मिला है आप सब मित्रों के साथ कविता पढ़ने का, तो उसमें मैं थोड़ा सा प्रिविलेज लूँगा कि एक पुरानी कविता जो क्योंकि दोनों कविता सुने हैं, तो वो एक पुरानी कविता और एक नई कविता जो किसी ने नहीं सुनी, तो थोड़ी छोटी होगी, लेकिन विषय वही होगा जो आप लोग बात कर रहे हैं। प्रेम की बात कर रहे हैं तो प्रेम की कविता होगी। एक आदमी ने पिताजी की बात की, मैंने बोला चलो पिताजी की बात करते हैं, लेकिन मेरे में दर्द होगा पिताजी का और दूसरे में दूसरी बात है। ठीक है, मेरी कविता को हम प्रेम की प्रयोगात्मक कविता मानता हूँ। आधुनिक प्रेम लम्ब से शुरू होता है और शरीर पे खत्म होता है। हम लोग के समय ये हम लोग का जनरेशन है, मनोज भी उसमें नहीं है जो नए प्रेम में, मनोज भी पुराने प्रेम में ही है। तो उस समय प्रेम शुरू होता था, आंखों से शुरू होता था और लम्ब से ऊपर पहुंच ही नहीं पाता था। तो हम उस प्रेम की बात कर रहे हैं। और हम जब प्रेम की बात कर रहे हैं तो मैंने कभी लिखा था कि प्रेम के बारे में मैंने लिखा था कि कोशिश किया तो रेत पर फिसलती, कोशिश किया तो रेत पर फिसलती रही जिंदगी, तुम नहीं होती हो ना तो सहारा इतना मजबूत नहीं। अपनी पत्नी के लिए मैंने लिखा था कि कोशिश किया तो रेत पर फिसलती रही जिंदगी, तुम नहीं होती हो ना तो सहारा इतना मजबूत नहीं होता। खुशबू, सुंदरता, आकर्षण, लज्जत सब ठीक है, खुशबू, सुंदरता, आकर्षण, लज्जत सब ठीक है, पर तुम्हारी आंखों के सामने कुछ नहीं। और जब मेरी कविता जो प्रेम की प्रयोगात्मक कविता है जिसका नाम है चुपके से, उसके लिए मैंने लाइन लिखी थी कि तुमसे बिछड़कर तुम्हारी मूर्त बना लूंगा, तुमसे बिछड़कर तुम्हारी मूर्त बना लूंगा, कुम्हार से करके उसे सुंदर बना लूंगा, तुमसे बिछड़कर तुम्हारी मूर्त बना लूंगा, कुम्हार से कहकर उसे सुंदर बना लूंगा। तुम आ जाना प्रिय उस मूर्त को देखने, तुम आ गई तो धड़कने बना। तो लोगों की धड़कनों को समझते हुए मेरी ये कविता चुपके से। और मैं चाहूंगा कि मैं गाता नहीं हूँ सोनी जैसा या मधुर जैसा या भाग्यस्वानी जैसा या मिश्राम जैसा। अब गा नहीं रहा हूँ तो आपको क्या मालूम। और मेरी कविता चुपके से। चांदनी रात में बिखरी जुल्फों में गुजरती उंगलियां और औचित बातें, चांदनी रात में बिखरी जुल्फों में गुजरती उंगलियां और औचित बातें, वो बातें और यादें जो छूती है अंतर मन को, वो बातें और यादें जो छूती है अंतर मन को, बेहाल करती है हमारे अंतःकरण को। वो बातें और यादें जो छूती है अंतःकरण को, बेहाल करती है हमारे अंतःकरण को। और पुराने प्रेम को याद करते, जिन पत्तियों को तुमने छुपा के रखा था किताब के पन्नों में, वो सूखने को आई। जिन पत्तियों को तुमने छुपा के रखा था किताब के पन्नों पे, वो सूखने को आई है। तुम भी किताबों में तुमने देखा नहीं चुपके से, अब भी देखता हूँ सूखी पत्तियों को, स्पंदित करती है दिल के कोने को चुपके से। तुम कभी याद करती हो उस बेसकीमती पलों को, या दफन करती हो उन्हें दिल की गहराइयों में चुपके से। और आगे जो प्रेम का जब हमारी शादी हो गई है तो हम कैसे उसको याद करते हैं। और लिखित पत्रों से भरी अलमारी को खोलता हूँ जब भी आंखों से बचा के चुपके। अब लिखित पत्रों से भरी अलमारी को जब भी मैं खोलता हूँ आंखों से बचाकर, आज भी लोगों की नजरों से बचकर पढ़ता हूँ अकेले में पत्रों को चुपके। अब लिखित पत्रों से भरी अलमारी को खोलता हूँ जब भी आंखों से बचाकर चुपके, आज भी लोगों की नजरों से बचकर पढ़ता हूँ, डर कर पढ़ता हूँ अकेले में को चुपके से। तुम्हारे कांधे पे सर रखकर जो सिसकियां ली थी मैंने, तुम्हारे कांधे पे सर रखकर जो सिसकियां ली थी मैंने, वो मैंने सजर की छांव में अकेले में, वो सिसकियां याद दिलाती है एहसास तुम्हारी जुल्फों की चुपके से। मरकर जीता हूँ तुम्हारी याद में, चांदनी रात में सजर की छांव में, पर एहसास की घटाएं देती हैं याद पुरानी जिंदगी की चुपके से। तुम्हें कभी पाया नहीं था, तुम्हें कभी पाया नहीं था, ये सच है, लेकिन तुम्हें खोने का डर मुझे सुना। तुम्हें कभी पाया नहीं था, ये सच है, लेकिन तुम्हें खोने का डर मुझे सोने नहीं देती। अब तो आंखों की रोशनी भी छिन गई है, पर तुम्हारे बदन की खुशबू की एहसास मुझे जीने नहीं।
मैंने तुमसे मिलने की जो हसरत छुपा के रखी थी मैंने, इन नाजुक चाहत को तुमने पहचाना नहीं चुके। और रूह तुम्हारी खूबसूरती, बेपनाह खूबसूरती आच्छादित हो गई है दिलो दिमाग में चुपके से। आ जाना ना मेरे ख्वाबों में, उनके उजाले में चुपके से। बहुत सुंदर। और अंतिम दो लाइन इस कविता की, इस रूह की रानाई को लिखकर नहीं बताया जाता सरस, इस रूह की रानाई को लिखकर नहीं बताया जाता सरस, कभी भेजो ना खुशबू के एहसास तादाद को चुपके से अकेले में। अच्छा